आज मैं बताने वाला हूँ तुम सबको द रियल शॉटगन S12K8। अरे गेट ही नहीं खुल रहा बहुत। ये देखो बहुत भारी है और इसके अंदर इसके एमोस देखो, ये है इसके एमोस। इसको बस रिलोड होना ही बाकी है। द रियल शॉटगन भारी है, 50-60 किलो तो हो गए ही होंगे।